अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद तो आप बिल्कुल ठीक और खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने लगा हूं कि आप फ्री ऑफ कॉस्ट 1 मिलियन डेली का कैसे रिसीव कर सकते हैं। उसके लिए आज का वर्ड कौन सा है और आप ज़्यादा से ज़्यादा कॉइन कैसे कलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ, वीडियो की तरफ। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपने डेली रिवार्ड को लाजमी चेक करना है। मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पे क्लिक करके जैसे आप क्लिक करेंगे ना, आप डेली रिवार्ड यहाँ पे लिखा हुआ है, इस पे क्लिक करके आपने ये वाला रिवार्ड लाजमी कलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद मैं आपको गाइड कर दूँ। यहाँ पे जो दूसरे नंबर पे डेली सफ़र लिखा हुआ है ना, आपने इस पे मस्ट क्लिक करना है, ठीक है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे ये वाला रेड हो जाएगा, बीच वाला सेंटर वाला, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे 1 मिलियन का प्राइस आपको शो होगा। तो अब आपको क्या करना है, आपको किस चीज़ की ज़रूरत होगी। दोस्तों, आपको डेली बेसिस पे एक वर्ड दिया जाता है जिसको टाइप करके आप 1 मिलियन हासिल कर सकते हैं। आप में से काफ़ी लोग सोच रहे होंगे, भाई यहाँ पे कीबोर्ड तो नहीं है, 1 मिलियन वर्ड हम कैसे टाइप करेंगे। दोस्तों, वर्ड आपको टाइप करना होगा कोड की मदद से। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपने कोड की तरफ। दोस्तों, फर्स्ट ऑफ ऑल आज का जो वर्ड है वो है पूल, POOL। दोस्तों, पूल लिखने के लिए फ़र्स्ट ऑफ ऑल हमें पी लिखना होगा। पी के लिए एक टैब 2 दफ़ा होल्ड, फिर टैब। ये आप देख सकते हैं पी का वर्ड आ गया। अब लिखना है ओ। दोस्तों, ओ के लिए 3 दफ़ा होल्ड करना है, होल्ड 3 दफ़ा, 1 2 3। ये आप देख सकते हैं ओ आ गया। फिर हमें ओ लिखना है, ओ के लिए फिर हमें होल्ड करना है। ये आप देख सकते हैं डबल ओ आ गया। उसके बाद एल लिखना है। दोस्तों, एल के लिए एक टैप करना है, फिर होल्ड करना है, 2 दफ़ा टैप करना है। पूल लिखा हुआ आ गया और यहाँ पे आप देख सकते हैं मुझे 1 मिलियन का प्राइस फ्री ऑफ कॉस्ट इनकी तरफ से मिला है। दोस्तों, इस तरह करके आप भी फ्री ऑफ कॉस्ट 1 मिलियन हासिल कर सकते हैं। ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।